हेलो डिवाइन सोल्स, आपके पार्टनर आपके ट्विन फ्लेम की र्यून्स रीडिंग से आज हम उनकी पर्सनालिटी, उनका नेचर चेक करते हैं। आपके पार्टनर वाटर साइन के हो सकते हैं। आपके पार्टनर बहुत इमोशनल, ओवर रोमांटिक हो सकते हैं। उनका अपनी माँ से अटैचमेंट बहुत होगा। वो अपने माँ के लाडले होंगे। उनको गिफ्ट्स, सरप्राइजेस लेना देना बहुत पसंद होगा। देखने में वो बहुत क्यूट होंगे। उनकी पर्सनालिटी बहुत अच्छी होगी। उनको सफ़ेद रंग पसंद होगा। उनको अच्छा खाना खाने का भी शौक़ होगा।